नमस्कार साथियों, आपका भाई प्रेरणा मित्र आज वर्ष 11। भाई देखो पौध बह गई है काफ़ी। अब इसमें से जो पौधे हाथ आ रहे हैं वो निकाल रहा हूँ। वीडियो बनाने का मकसद एक पर्यावरण जागरूकता फैलाने से है। आप सबसे निवेदन है, कृपया आप सब भी अधिक से अधिक पौधारोपण करें। वह पौधारोपण अभियान को जन आंदोलन बनाएं। कृपया पर्यावरण संरक्षण मुहिम में हमारा साथ दें। हम कोशिश कर रहे हैं, थोड़ी आप भी कीजिए। जय हिंद, जय भारत।